दोस्तों उम्मीद करता हूँ सब दोस्त भाई खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मुझे लाइक और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं आपको जो दिखा रहा हूँ 4 फीमेल आप देख रहे हैं माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी में, मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत पर। ये देख रहे हैं माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी में 4 फीमेल हमने सेल की हुई है। जो भाई ख़रीदना चाहता है वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। ये देख लें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी में, मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत है। उसकी उम्र तकरीबन 5 माह के करीब है वो दोनों की। और ये जो 2 खड़ी हुई हैं, बल्कि सॉरी, ये इसकी उम्र तकरीबन 3 माह के करीब है। जो भाई ख़रीदना चाहता है इंशाल्लाह आपको मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत है। ये देख लें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी में। मैं आपको थान भी दिखा रहा हूँ। ये देख माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी, मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत पर। और ये देख माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी में, मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत पर। इसकी आप झालर भी देख सकते हैं माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी में, मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत पर। ये देख माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी में। ये देख माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी में, मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत में, प्योर राजनपुरी नस्ल। एक के ऊपर सींग है, बाकी 3 बगैर सींगू वाली माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, प्योर तोहफे। ये देख सकते हैं माशाल्लाह, 4 फीमेल। जो भाई एक साथ में लेना चाहता है वो भी हमसे रब्ता कर सकता है इंशाल्लाह, आपको मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत। जो सबसे पहले हमसे रब्ता करेगा इंशाल्लाह हम उसी को मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत पे लगाएंगे। और ये देख प्योर माशाल्लाह, प्योर राजनपुरी नस्ल आप देख सकते हैं माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़। उसकी उम्र तकरीबन 5 माह के करीब है। और ये देख लें, इसकी उम्र तकरीबन 3.25 माह के करीब है। ये देख माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी, मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत में। ये जो अब मैं चीज़ दिखा रहा हूँ ये बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी, मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत में। ये देख माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी में, मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत पर है। इसके आप माशाल्लाह झालर भी देख सकते हैं। मैं आपको एक करके भी दिखा सकता हूँ। ये देख 1 नंबर, ये देख सकते हैं, ये पहला नंबर और ये दूसरा नंबर, ये तीसरा है और वो चौथा नंबर है। जो भाई एक साथ में लेना चाहता है इंशाल्लाह आपको मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत में लगाएंगे। ये देख माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी में, मुनासिब रेट और मुनासिब कीमत। ये देख माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। सबसे पहले तो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब लाजम करें। ये देखिए माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, अच्छी क्वालिटी, प्योर राजनपुरी। ये देख